क्या नाम है मैम आपका? चंद्रमा। ओके, बेसिकली आपको क्या प्रॉब्लम थी और वो कितने टाइम से थी आपको? मुझे जुकाम रहता था और कफ की प्रॉब्लम थी थोड़ा। ओके। फिर मतलब लगभग 1-2 साल से अधिक था। तो फिर यहाँ पर मतलब मैं दिखाई डॉक्टर साहब को। ओके, संजीवनी हॉस्पिटल में आपने दिखाया। इससे पहले आपने कहीं पर दिखाया मैम? हाँ, एलोपैथिक दवाई लेती थी। ओके। हाँ, फिर संजीवनी हॉस्पिटल में डॉक्टर विशाल से मिलने के बाद उन्होंने आपको क्या सजेस्ट किया मैम? उन्होंने कुछ दिन मेडिसिन दिया, फिर बोला कि आप अगर पंचकर्म करवाती हैं तो उसमें आपको बेनिफिट मिलेगा। ओके, तो पंचकर्म कितने डेज का था? 7 डेज। ओके, तो 7 डेज के पंचकर्म से आपको कितना रिलीफ मिला मैम? नहीं, अच्छा मिला, रिस्पॉन्स अच्छा है कि कफ रिलीज हुआ है। ओके, परसेंटेज में बता सकते हो मैम आप? 50 के ऊपर ही है। ओके, तो इसके लिए आप संजीवनी हॉस्पिटल या डॉक्टर विशाल को कुछ कहना चाहोगे मैम? नहीं, अच्छे डॉक्टर हैं। ये तो है कि मतलब उनको रोग पकड़ने मतलब रोग की समझ है कि फटाफट रोग कैच कर पाते हैं कि किसको क्या प्रॉब्लम है। ओके मैम, थैंक यू।